क्या आपने नोटिस किया है, कोई सामने जम्हाई ले तो आपको भी आ जाती है? ये जादू नहीं, दिमाग का साइंस है। असल में ये होता है ब्रेन मिररिंग इफेक्ट। हमारा दिमाग दूसरों की एक्शंस कॉपी करने लगता है। इसे कहते हैं एम्पैथी साइंस, यानी सामने वाले की फीलिंग्स को महसूस करना। यही वजह है कि जम्हाई सबसे ज्यादा दोस्तों और परिवार में फैलती है, क्योंकि आपका दिमाग उनसे ज्यादा कनेक्टेड होता है। तो बताइए, आपको ये वीडियो देखते देखते जम्हाई आई या नहीं? अगर आई हो तो अब लाइक दबाना तो बनता है। और ऐसे ही दिमाग हिला देने वाले साइंस फैक्ट्स के लिए सब्सक्राइब जरूर करें।